ये प्लेट है ना, हाँ, छोटी वाली लगी। देखो जली हुई कौन सी है। अगर ये जली हुई तो वो लगाता हूँ, नहीं तो ये सही है। ये सही है, हाँ जली हुई वो है। अच्छा, ये देख लेते हैं। हाँ ये देख। ये निकालो। यहाँ डैमेज है सिर्फ। ये प्लेटें देखो, ये ख़राब हो चुकी है, ये बदलना पड़ेगा अपने को। ठीक है, उसकी देखते हैं, अगर वो सही है ना तो वो डाल देते हैं। इस पर भी जगह जगह सीज लगे हुए हैं। बैठ गई एक मिनट, अब उसकी प्लेटें देखूँ कैसे है। अच्छी है तो लाओ डाल देते हैं यार, डाल देंगे वही। अच्छी है तो धुल के लाओ। इसकी कलर प्लेटें ख़राब हो चुकी। कौन सा? निकाल दो यहाँ इसका नहीं, इसका नहीं निकाल। ये कलर देखो, सही ये आ गया। ये आ रही। अब ये आ गया प्रेशर प्लेट। क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट। इसको अभी दबाना है।
इसको दबाओ देना, फिर लॉक लगेगा। लॉक कहाँ लगा? लॉक इधर है ना। लाएगा नहीं जाएगा ना, ये तो इसके ही है ना। ये पुराना लेगा ना। हाँ तो नया नहीं लाया ना, उसमें का नहीं लाया। ये भी लग जाएगा, क्या मुश्किल। ये लगता है हाँ अभी कूलर लगाना अपने को ना, कूलर लगाते हैं। कैसे दबा दूं मैं? इसका बढ़िया ये बैठ गया, जबरदस्त। ओहो जबरदस्त, ये हो गया। अब आएगी रेचेट, प्लास्टिक लगी हुई है। बेरिंग होएगा नहीं, कलर नीचे कलर नीचे है, नीचे है बेरिंग। इसमें है। हाँ इसके अंदर है बेरिंग, प्लेट के अंदर। ऐसे ही आएगा, ऐसे ही आएगा, ऐसे ही आएगा। बेरिंग नहीं है। नहीं बेरिंग नहीं है। ये बैठाना बस बनका रही है, ये भैंस तो बैठता नहीं है। रेचेट है ना बहुत। यार ये पट्टी बाद में निकाल लो, बाद में लगा लेंगे। पॉकेट पुश करते ना ऊपर निकलेगी। दो हमें तो। नहीं यहाँ यहाँ मारो। हाँ इधर ये कतरी का बस। अब नीचे से तुम घुमा सकते हो, घुमाओगे तो ये बैठ जाएगा। हाँ हाँ बस छोड़ दो, ऐसे बैठेगा।